हेलो एंड गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। अगर आपकी गार्डनिंग सॉइल में इस तरह से आपको ये इंसेक्ट्स या फिर ये जो अर्थवर्म है ये अगर आपको दिखते हैं आपकी सॉइल के अंदर, तो समझ लीजिए आपकी गार्डन की सॉइल एकदम रिच इन न्यूट्रिएंट्स और ऑर्गेनिक है और इसके अंदर आपके प्लांट अच्छे से ग्रो हो सकते हैं। यही है एक हेल्थी सॉइल और हेल्थी गार्डनिंग की निशानी। थैंक यू एंड हैप्पी गार्डनिंग टू ऑल।